एक बार की बात है, एक प्यारे से छोटे से शहर में स्पार्की नाम का एक खेलीला पिल्ला था और एक जिज्ञासु लड़का था जिसका नाम टिम्मी था। स्पार्की एक फूला हुआ सुनहरा पिल्ला था जिसकी कानें लहराती थीं जब वह खुशी से उछलता कूदता था। दूसरी तरफ टिम्मी एक साहसी लड़का था जिसके चेहरे पर हमेशा एक चमकती मुस्कान रहती थी। एक धूप भरी दोपहर टिम्मी पिछवाड़े में चला गया जहां स्पार्की धूप सेंक रहा था। जैसे ही उसने टिम्मी को देखा, जो उसका सबसे अच्छा दोस्त और साथी था, स्पार्की की पूंछ छोटी प्रोपेलर की तरह हिलने लगी। आओ स्पार्की, चलो एक साहसिक यात्रा पर चलते हैं, टिम्मी ने एक छोटी सी छड़ी लहराते हुए बुलाया। एक साथ वे पास के जंगल में चले गए, वह जादुई जगह जहां ऊंचे पेड़ प्राचीन रहस्य फुसफुसाते थे और फूल इंद्रधनुष के हर रंग में खिलते थे। स्पार्की उत्सुकता से इधर उधर सूंघ रहा था। उसकी नाक एक तितली की गंध से हिल रही थी जो उसके पास से उड़ गई। अचानक टिम्मी ने एक रहस्यमयी रास्ता देखा जिसे उसने पहले कभी नहीं देखा था। उसकी आंखें जिज्ञासा से चमक रही थीं। क्या हम देखें कि यह कहाँ जाता है स्पार्की? टिम्मी ने पूछा, पहले से ही पहला कदम उठा चुका था। उत्सुकता से भौंकते हुए स्पार्की उसके साथ दौड़ पड़ा। रास्ता उन्हें एक छुपे हुए खुले स्थान पर ले गया जहां एक छोटा तालाब सूरज की रोशनी में चमक रहा था। खुश होकर टिम्मी और स्पार्की ठंडे पानी में छप छप करने लगे, हंसने और खेलने लगे जब तक कि वे थककर खुश नहीं हो गए। जैसे जैसे आकाश गुलाबी और नारंगी होने लगा, जो उनके साहसिक कार्य के अंत का संकेत दे रहा था, टिम्मी ने कुछ देखा। देखो स्पार्की, तारे निकलने लगे हैं। उसने आसमान की ओर इशारा किया जहां छोटे छोटे बिंदु गहरे नीले में चमक रहे थे। वे घास पर एक दूसरे के बगल में लेटे सितारों को नाचते हुए देख रहे थे। स्पार्की ने टिम्मी की ओर नजदीक आकर एक संतोषजनक सांस ली। टिम्मी मुस्कुराया, स्पार्की के नरम फर को सहलाते हुए। तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो स्पार्की, उसने फुसफुसाते हुए कहा। उनकी दोस्ती की गर्माहट उन्हें घेरे हुए थी। और इस तरह तारे भरे आसमान के नीचे और अधिक रोमांच के सपनों के साथ छोटा लड़का और नन्हा कुत्ता शांति से सो गए, यह जानते हुए कि हर दिन एक नई कहानी थी जो घटित होने की प्रतीक्षा कर रही थी और वे हमेशा खुशी से रहते थे, एक ऐसे दुनिया में जो अनंत आश्चर्य और मित्रता से भरी हुई थी।